Good morning, students. How are you? I hope you all are fine. Student, today we will do words with at, are, app and all. Okay. Let's start. Firstly हम डालेंगे डेट 14 मई 2021 डे फ्राइडे क्लास वर्क. Okay. And today's topic is words with at, are, app एंड ऑल. इनसे हमें वर्ड्स बनाने हैं. फर्स्टली हम बनाएंगे एटी एट से. ओके. बैट, BAT, बैट. बैट मीन्स बल्ला. जो CAT कैट, कैट मीन्स बिल्ली. HAT हैट, टोपी. FAT फैट, फैट मीन्स मोटा. MAT मैट, चटाई. RAT रैट, चूहा. ओके. अब हम बनाएंगे AR से. ओके. CAR कार, कार होती है. JAR जार, जार. FAR फार, फार मीन्स दूर. DARK डार्क, अंधकार. गहरा भी कह सकते हैं और अंधकार भी. ठीक है. पार्क, बाग, उद्यान. ओके. BARK बार्क, बार्क मीन्स भौंकना. जब डॉगी भौंकता है तो उसको बोलते हैं बार्क. ओके. CAP कैप, कैप मीन्स भी टोपी होती है बेटा. MAP मैप, नक्शा. TAP टैप, टैप होता है नल का. ओके. GAP गैप, गैप मीन्स गैप. ओके. LAP लैप, गोद. CLAP क्लैप, क्लैप मीन्स ताली. अब हम बनाएंगे ALL ऑल से वर्ड्स. ओके. WALL बॉल, दीवार. FALL फॉल, गिरना. CALL कॉल, पुकारना. TALL टॉल, लंबा. MALL मॉल, मॉल. THALL हॉल, हॉल मतलब बड़ा सा कमरा. ओके. दैट क्लियर.